जब आप अपनी गर्दन चटखाते हैं तो ये आपके जोड़ों को हरकत देने पर मजबूर करता है, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात जोड़ों के माए में मौजूद छोटे हवा के बुलबुले फट जाते हैं, जिससे वो टक की आवाज़ पैदा होती है। लेकिन अगर आप अपनी गर्दन को बहुत ज़्यादा ज़ोर से मोड़ें तो इससे खून की नाली की अंदरूनी तह फट सकती है। नायाब सूरतों में ये छोटे खून के लोथड़े क्लॉट बनने का सबब बन सकती है, जो बाद में दिमाग तक पहुंचकर खून के बहाव को रोक सकती है और फालिज स्ट्रोक का बायस बन सकती है।